बीब وسلم ला हमारे दीन के वाक़ बड़े ही अहम होते हैं अल्लाह करे हम इसकी तरफ तोज्जो दें और अपने बुजुर्ग बुजुर्गीन के वाक्यात को पढ़े और सुने और अपनी आखिरत की बेहतरी की भी तैयारी का बेहतरीन ज़रिया है हमारे बुजुर्ग ने दीन बस उनके ऐसे मामला होते कि सारे के तो सारा शहर जो है, है वो मुसलमान हो जाता था अल्लाह ताला ने उनको ऐसी करामात से नवाजा था ते ते उस ऐसे ही एक बुजुर्ग का वाक्य इंशाल्लाह पेश करने कोशिश कर रहा हूँ सुनिए और अपने ईमान ताजा कीजिए सैयदना जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह ताला अलैह आ फरमाते हैं कि मैंने एक साल हज का इरादा किया या, या। जब बूटनी बुछ पर सवार हुआ, हुआ तो उसका रुख काबा की तरफ ही था।, था लेकिन, लेकिन जब, जब मैंने, मैंने उसकी, गर्दन, उसकी गर्दन, गर्दन पर हाथ मारा तो वो कुस्तुन दुनिया यानी इस्तांबुल की तरफ मुड़ गई मैंने कई मरतबा उसका रुख मोड़ा मगर वो किबला की तरफ ना मुड़ी मैंने, मैंने अपने दिल अपने में, दिल में कह... कह... ख्याल किया, किया दिल, दिल में कहा, दिल कहा हा, हा, हा। कि ए अल्लाह अजल इसमें जरूर इस कोई राज پوشیدہ है मैंने, मैंने उसकी मर्जी के मुताबिक उसे जाने दिया और अल्लाह अजल की बारगाह में अर्ज की ए अल्लाह अजल अगर तू मुझे अपने घर ना जाने दे तो मेरे पास इसका कोई हल नहीं तमाम معاملات तेरे ही पास है आप फरमाते हैं से चलती हुई उस तुन में दाखिल हो गए। जब मैं शहर में दाखिल हुआ तो देखा कि लोग फितना वसाद में मुबतला है मैंने एक शख्स से दर्याफ्त किया कि इसका सबब क्या है तो उसने बताया कि बादशाह की बेटी की अकल जायल हो गई है और लोग कोई, कोई ऐसा तबीब तलाश, तलाश कर रहे हैं जो इसका तो इलाज कर सके आ फरमाते तो मैंने में दिल में दिल कहा मेरे रब अज़्ज़ा वजल की इज्जत की कसम इसी, काम, इसी के काम के लिए मेरे रब अज़्ज़ा वजल ने मुझे इस साल हज से रोक दिया है कहते मैंने उन लोगों को बताया मैं तबीब हूं उन्होंने पूछा क्या आप इलाज करेंगे मैंने कहा हाँ इंशा अल्लाह लोगों ने मेरा हाथ पकड़ा, पकड़ा। और मुझे बादशाह के पास ले गए उसने मेरी उसने अपनी, अपनी बेटी, बेटी का इलाज मेरे जिम्मे कर दिया, दिया। मेरे जिम्मे लगा दिया कि इसका इलाज करो मैंने अल्लाह अजल से मदद तलब की और कमरे में दाखिल हो गया मैंने वहां लोहे की खनक सुनी और कोई कहने वाला कह रहा था आ आ जुनेद, ले, ने तुझे हमारी तरफ लाने की कितनी कोशिश की जबकि तू इसे काबा मुशरफा की तरफ, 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 तरफ रहा इस कलाम से मेरी अकल खो गई फिर मैं अंदर दाखिल हुआ तो ऐसी लड़की, लड़की देखी देखने कि देखने वालों ने इससे ज्यादा हसीन लड़की ना देखी होगी अफरमाते वो जंजीरों में जकड़ी हुई थी मैंने, मैंने इसे पूछा ये यह कैसी, कैसी हालत है था था। तो इसने जवाब दिया ऐ एद दिलों के तबीब मुझे, मुझे, मुझे कोई ऐसा काम बताइए जिससे जिस मैं गम से निजात पा जाऊं आप फरमाते मैंने तो कहा मैंने उसे कहा पढ़ो तो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैंने उसे कहा पढ़ो उसने बुलंद आवाज से कलमा पड़ा तो हथकड़ियां और बेड़ियाँ खुल गई जब उसके बाप, बाप ने देखा ने तो कहने लगा, लगा। आप कितने अच्छे तबीब हैं, और आपकी दवा थि। कितनी अच्छी है कह लगा तो मेरा भी इलाज इसी दवा से कर दीजिए जिससे इसका इलाज किया है आप फरमाते तो मैंने कहा तुम भी पढ़ो रसूलुल्लाह वाने वाने फिर उसने फिर उसकी माँ वो भी देख कर बहुत खुश हुई और उसने, उसने भी मुसलमान होने, होने भी जायर की जायर की, वो भी मुसलमान होगी फिर इस शहर में रहने वाले सब लोग मुसलमान हो गए इस पर बगदादी रहमतुल्लाह फरमाते हैं, मैंने अल्लाह अल्लाहल की हमद की और रवानगी का इरादा किया तो वो लड़की कहने लगी जो मुसलमान हो गई थी क्या लगी जुनेर, जुनेर, ले जाने, जाने की जल्दी ना कीजिए मैंने अल्लाह की बारगाह में अर्ज आज्द की है कि आपकी मौजूदगी में वो मेरा इंतकाल हो आप मेरी नमाज जनाजा पढ़ाएं और दफन करें फिर उसने कलमा पढ़ा और जाम शहादत नोश कर लिया अल्लाह पाक की उन पर रहमत हो और उनके सदके हमारी तो हो। तो पाक, पाक हमें कलमा तय का वीर करने, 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 की।, करने, करने की।, की खुद भी पढ़ने, पढ़ने की और दूसरों को भी पढ़ाने की तोफीक अदा फरमाए आमीन वसल्लम